गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी आर स्टार्टिंग न्यू चैप्टर ऑफ आर 10th बायोलॉजी सिलेबस, दैट इज आवर एनवायरनमेंट. सो वी आर गोइंग टू डिस्कस दिस चैप्टर, वेरी स्मॉल एंड ईजी चैप्टर. सो एनवायरनमेंट वर्ड सिंपली मीन्स एवरीथिंग दैट इज गोइंग टू सराउंड अ ऑर्गेनिज्म, चाहे वो ए बायोटिक कॉम्पोनेंट्स है, मीन्स लिविंग थिंग्स हैं या नॉन लिविंग थिंग्स हैं, जो भी कुछ हमारे चारों तरफ प्रेजेंट है, दैट इज आर एनवायरमेंट. वो हमारा एनवायरमेंट है. एंड द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ दिस एनवायरमेंट इज इकोसिस्टम. एक पर्टिकुलर गिवन एरिया में लिविंग कॉम्पोनेंट्स नॉन लिविंग कॉम्पोनेंट्स के साथ इंटरेक्शन करते हैं एंड दे आर गोइंग टू सर्वाइव एंड दैट इज मेकिंग अ इकोसिस्टम. सो देर इज अ इंटरेक्शन बिटवीन लिविंग ऑर्गेनिजम्स एंड नॉन लिविंग थिंग्स, दैट इज मेकिंग द इकोसिस्टम. सो दैट इज गोइंग टू बी द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ एनवायरमेंट. We know these living organisms, they are dependent on their food for the consumption or use of energy. So there are different factors for which they are going to be dependent upon the non-living things. Ecosystem term, it was given by Tensley. And on the basis of whether it is man-made or natural, small or large, then aquatic or terrestrial, we are having different types of ecosystem. So हमने ecosystem को बहुत सारे types में divide किया है, like on the basis of nature के basis पे we are having natural ecosystem जो नेचुरली आकर करते हैं, उनमें ह्यूमन बींग्स का इंटरफेरेंस नहीं होता है. लाइक वी आर हैविंग ओशियन इकोसिस्टम, डेजर्ट इकोसिस्टम, फॉरेस्ट इकोसिस्टम. सो दीज आर गोइंग टू बी नेचुरल, देर इज नो इंटरफेरेंस ऑफ ह्यूमन बींग्स. अब नेचुरल इकोसिस्टम में दोनों तरह के इकोसिस्टम आते हैं. एक्वेटिक इकोसिस्टम इज देयर and terrestrial ecosystem is there. Natural ecosystems that are present in water and natural ecosystem that are present on land. In our aquatic ecosystem we are having freshwater ecosystem where fresh water is there, or marine ecosystem is there where salty water is there. In freshwater ecosystem lakes are there, ponds are there, or wetlands are there. In marine ecosystem oceans are there, coastal areas are there. So we are differentiating in this way. In terrestrial ecosystem we are having forests, deserts, grasslands. So this is how we can differentiate these natural ecosystem. The second type of ecosystem is artificial ecosystem. Artificial ecosystem simply means the ecosystem that is being made by human beings. There is complete interference of humans. So for humans we use the word artificial. So the second one are artificial ecosystem. These are made by humans. If we see examples of these type of ecosystem, crop yards are there, gardens, aquarium, parks. So these are the ecosystems which are being created by human beings. So depending upon ki nature of ecosystem kya hai, we are having two different type of ecosystem. Now another thing, depending upon size, on the basis of size there can be a small ecosystem or a large ecosystem.
लार्ज इकोसिस्टम. स्मॉल इकोसिस्टम इज नोन एज अ माइक्रो इकोसिस्टम बिकॉज दैट इज स्मॉल इन साइज. एग्जाम्पल से इन आर हाउस वी आर सिंपली हैविंग अ फ्लावर पॉट इन विच सॉयल इज बींग एडेड, वॉटर इज एडेड एंड फ्लावर्स आर ग्रोइंग. दैट इज अ वेरी स्मॉल इकोसिस्टम. सो दैट इज अ माइक्रो इकोसिस्टम. While the large size ecosystem are known as macro ecosystem. For example, forest acquiring very large area, oceans again a large area, desert. So these are large size ecosystems, forests, oceans, deserts, even grasslands also. So these are going to form large ecosystem. Then the next division is on the basis of duration, for how much time period the ecosystem is going to be surviving. So in duration we are having temporary ecosystem, and permanent ecosystem. Temporary ecosystem means the ecosystem that is short lived, going to survive for very short time period. Like there are some of the lakes which are dependent on rainfall only. So if rainfall is there, water is going to be present and ecosystem is going to be developed. If drought conditions are there, water is gone and there is no ecosystem. So example are such rain-fed lakes. While permanent ecosystem, we are having ocean, seas, these are going to be the desert ecosystem, they are going to be long lived. So with different characteristics, we are dividing these ecosystems in different parts. If we talk about the components of ecosystem, then we said that initially ki ecosystem do cheezon ki interaction se banta hai, living organisms and non-living things. So these are the two components of ecosystem, biotic component and abiotic component. Biotic components are there, abiotic components. Biotic components simply means the living components, living organisms jo present hain, they are biotic components. Abiotic means the non-living things. That are present in an ecosystem. पहले non living की बात करते हैं, then we will come to the biotic components. तो living non living components में आते हैं inorganic components, organic and climatic factors. These are making abiotic components. Inorganic components, minerals, gases, they are going to form the inorganic components, like carbon dioxide is there, water is there, carbon, nitrogen, hydrogen. ये सब क्या हैं? Inorganic components हैं. Organic components जो carbon, hydrogen और oxygen के mixture से बनते हैं, for example carbohydrates, proteins, lipids, nucleic acids, ये सब organic components हैं. Climatic factors, जो weather conditions हैं, temperature है, humidity है, wind is there, so these are our climatic factors. Temperature, humidity, cold, rainfall, wind. So these are the climatic factors.
So these are abiotic components. If we move on to the biotic components, so biotic components, they are producers, जो सबसे इनिशियल में बायोटिक कॉम्पोनेंट्स प्रेजेंट होते हैं किसी भी, वी विल टॉक अबाउट फूड चेन लेटर ऑन, सो दीज आर गोइंग टू बी द प्रोड्यूसर्स. सेकेंड वन आर कंज्यूमर्स, द थर्ड वन आर डीकम्पोजर्स. प्रोड्यूसर्स कौन होते हैं? प्रोड्यूसर्स आर दोज लिविंग ऑर्गेनिजम्स विच आर एबल टू सिंथेसाइज देयर ओन फूड. जो इनऑर्गेनिक रॉ मटेरियल्स को यूज़ करके, इनऑर्गेनिक रॉ मटेरियल्स लाइक कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, दे आर गोइंग टू यूज सनलाइट, सन एनर्जी, एंड दे आर गोइंग टू फॉर्म ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. लाइक ग्लूकोज इज गोइंग टू बी फॉर्म्ड बाय द प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस. सो हर एक फूड चेन का, या जो किसी भी यू कैन से इकोसिस्टम का जो बेस होता है, दोज आर प्रोड्यूसर्स. बिकॉज प्रोड्यूसर्स आर गोइंग टू प्रोड्यूस फूड and rest of the organisms are going to be dependent on these producers. So producers में आते हैं हमारे green plants, blue green algae, some bacteria are autotrophs, aquatic organisms, there are small aquatic organisms which are autotrophic, उनको हम क्या बोलते हैं, phytoplanktons. So these are going to be the producers, and these producers are also known as transducers. ये लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में चेंज करते हैं, दैट्स व्हाई दे आर नोन एज ट्रांसड्यूसर्स, एंड इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स को यूज करके ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बनाते हैं. दिस इज व्हाट प्रोड्यूसर्स आर. कंज्यूमर्स कौन है? कंज्यूमर्स आर द ऑर्गेनिजम्स विच आर गोइंग टू फीड ऑन दीज प्रोड्यूसर्स, आइदर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली. ये प्रोड्यूसर्स के ऊपर फीड करते हैं. सो प्रोड्यूसर्स आर ऑटोट्रॉफ्स एंड कंज्यूमर्स आर हेटरोट्रॉफ्स. कंज्यूमर्स हेटरोट्रॉफ्स हैं, जो अपना फूड खुद से प्रिपेयर नहीं करते हैं, दे आर गोइंग टू बी डिपेंडेंट अपॉन द प्रोड्यूसर्स. नाउ वी आर हैविंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंज्यूमर्स, लाइक वी आर हैविंग प्राइमरी कंज्यूमर्स. प्राइमरी कंज्यूमर्स कौन होंगे? प्राइमरी कंज्यूमर्स आर द ऑर्गेनिजम्स विच आर डायरेक्टली फीडिंग ऑन प्रोड्यूसर्स, जो डायरेक्टली प्रोड्यूसर्स के ऊपर फीड करते हैं. एंड व्हाट वी आर गोइंग टू कॉल देम, वी आर गोइंग टू कॉल देम हर्बीवोर्स. सो हर्बीवोर्स आर द प्राइमरी कंज्यूमर्स, जो प्लांट ईटिंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं. डियर इज देयर, रैबिट इज देयर, कैटल आर देयर. सो दीज आर गोइंग टू बी द प्राइमरी कंज्यूमर्स. आफ्टर प्राइमरी कंज्यूमर्स कम्स सेकेंडरी कंज्यूमर्स. सेकेंडरी कंज्यूमर्स कौन होते हैं? दीज आर द ऑर्गेनिजम्स विच आर गोइंग टू फीड ऑन हर्बीवोर्स. ये हर्बीवोर्स के ऊपर फीड करते हैं. दैट मीन्स दे आर गोइंग टू ईट फ्लैश ऑफ हर्बीवोर्स. सो दीज आर कार्निवोर्स. ये कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं? कार्निवोर्स हैं. और कैसे कार्निवोर्स हैं? दीज आर प्राइमरी कार्निवोर्स. कंज्यूमर्स हैं, दीज आर सेकेंडरी कंज्यूमर्स, बट दे आर प्राइमरी कार्निवोर्स बिकॉज दे आर गोइंग टू फीड ऑन हर्बीवोर्स. लाइक वी आर हैविंग स्मॉल फिशेज, जू प्लैंकटोन्स आर देयर, कैट, डॉग. सो दीज आर सेकेंडरी कंज्यूमर्स. थर्ड कम्स टर्शरी कंज्यूमर्स. टर्शरी कंज्यूमर्स वो ऑर्गेनिजम्स हैं जो सेकेंडरी कंज्यूमर्स या प्राइमरी कार्निवोर्स के ऊपर फीड करते हैं. सो वी आर कॉलिंग देम सेकेंडरी कार्निवोर्स. बिग फिशेज आर देयर, स्नेक इज देयर. सो दीज आर सेकेंडरी, टर्शरी कंज्यूमर्स एंड सेकेंडरी कार्निवोर्स. और लास्ट में आते हैं हमारे क्वार्टरनरी कंज्यूमर्स, या हम इनको बोलते हैं टॉप कंज्यूमर्स. टॉप कंज्यूमर्स आर दोज ऑर्गेनिजम्स, दोज कंज्यूमर्स जिनके ऊपर फीड करने वाला इकोसिस्टम में कोई भी प्रेजेंट नहीं है. दैट्स वाई दे आर गोइंग टू लाई ऑन द टॉप ऑफ द फूड चेन, और उनको हम टॉप कंज्यूमर्स बोलते हैं. टाइगर इज देयर, लॉयन इज देयर, ईगल इज देयर, हॉक इज देयर. दीज आर गोइंग टू बी द टॉप कंज्यूमर्स. सो दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू कैटेगराइज कंज्यूमर्स. नेक्स्ट कम डीकम्पोजर्स. डीकम्पोजर्स आर दोज ऑर्गेनिजम्स वी आर चार गोइंग टू डीकम्पोज और डीग्रेड द डेड बॉडीज ऑफ प्रोड्यूसर्स एज वेल एज कंज्यूमर्स. जो डिग्रेडेशन में इन्वॉल्व होते हैं
और हेयर कम्स बैक्टीरिया एंड फंजाई. सो दे आर इन्वॉल्व इन डिग्रेडेशन एंड विद द हेल्प ऑफ डिग्रेडेशन दे आर इन्वॉल्व इन द प्रोसेस ऑफ रिसाइकलिंग. जो मैटर सॉयल से वाटर से मूव किया था डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स में, दीज डिकम्पोजर्स आर प्रोवाइडिंग देम बैक टू द नेचर एंड प्लस दे आर ऑल्सो हेल्पिंग इन क्लीनिंग ऑफ द नेचर. सो दे आर इन्वॉल्व इन क्लीनिंग आर एनवायरमेंट एंड रिसाइकलिंग ऑफ ऑल द इम्पॉर्टेंट मिनरल्स. सो बिकॉज ऑफ द डिकम्पोजर्स, जो अर्थ सरफेस पे जितने भी मिनरल्स प्रेजेंट उनकी डेफिशिएंसी नहीं होती है क्योंकि उनको वापस से रिसाइकिल कर दिया जाता है. नाउ डिकम्पोजर्स दे आर समटाइम मिसकंसेप्टेड विद अनदर टर्म दैट इज नोन एज स्केवेंजर्स. स्केवेंजर्स में आते हैं हमारे, यू कैन से ऑर्गेनिजम्स दीज आर फीडिंग ऑन डेड बॉडीज, जो डेड बॉडीज के ऊपर फीड करते हैं. सो दे आर नॉट गोइंग टू प्रोवाइड और रिसाइकलिंग नहीं करते हैं, एनवायरनमेंट को क्लीन अप करते हैं, डेड बॉडीज के ऊपर फीड करते हैं. दे आर गोइंग टू इनटेक द डेड पार्ट्स एंड डाइजेस्ट इनसाइड देयर बॉडी. बट फंजाई और बैक्टीरिया क्या करते हैं, डाइजेशन को बाहर ही प्रोसेस करते हैं, इंजाइम्स रिलीज करते हैं एंड डाइजेशन इज गोइंग टू अकर इन द एनवायरनमेंट एंड दीज आर इन्वॉल्व इन रिसाइकलिंग. दे आर ओनली इन्वॉल्व इन क्लीनिंग द एनवायरनमेंट, रिसाइकलिंग में इन्वॉल्व नहीं होते हैं. सो दीज आर द कॉम्पोनेंट्स ऑफ इकोसिस्टम. ये इकोसिस्टम के कॉम्पोनेंट्स हैं. इन आर नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस अबाउट फूड चेन एंड फूड वेब.